सल्लल्लाहु अल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक के प्यारे प्यारे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मैं जो शख्स किसी मरीज की इयादत करता है तो एक ऐलान करने वाला आसमान से ऐलान करता है तो खुश हो कि तेरा, तेरा चलना, चलना मुबारक है, है।, है। और तूने जन्नत में अपना ठिकाना बना लिया अल्लाह बस इब्न माजा शरीफ की हदीस है और एक और हदीस पाक में है कि फरमाया जो शख्स किसी मरीज की इयादत के लिए जाता है तो अल्लाह पाक उस पर पचहत्तर हजार फरिश्तों का साया करता है सेवेंटी फाइव और उसके हर कदम उठाने पर उसके लिए एक नेकी लिखता है और हर कदम रखने पर उसका एक गुनाह मिटा देता है और एक दर्जा बुलंद फरमाता है यहाँ तक कि वो अपनी वो जगह, जगह पर बैठ जाए जब वो बैठ जाता है तो रहमत से रहमत इलाही उसे ढांप लेती है और अपने घर वापस आने तक रहमत उसे ढांपे रहेगी थि थि बर, थि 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 तो सुन्नत पर, पर की नीए से, नीए से, अपने, अपने मुसलमान भाइयों की इजादत कीजिए मiley... और खूब सवाब लूटिए और हाँ, हाँ, हाँ हा, हा। हा। यादत सिर्फ जानने वाले ही की करना सुन्नत नहीं है कि पता चला ये अजीज है ये भाई है ये तो दोस्त है उसकी यादत करने सुनने दी बल्कि इमाम अबू जकरिया बिन शर्फ नबी रहमत आप फरमाते हैं कि इजादत करना हर एक, एक से सुन्नत है।, है चाहे उसे जानता हो या ना जानता हो करीबी हो या अजनबी हो तो फरमाते हैं कि इजादत करना हर एक से सुन्नत है अगर आप किसी को जानते, जानते हैं उसकी भी, भी कीजिए किसी को नहीं जानते तो इस अमल की नीयत से उसके पास भी जाइए उसकी भी, भी कीजिए और सवाब कमाइए और याद रखिए अगर इसलिए बीमार बुरसी की मैं जब बीमार हूँ तो वो भी मेरी तीमारदारी के लिए आए तो ये सवाब नहीं मिलेगा नहीं इस तरह सवाब नहीं मिलेगा।, नहीं मिलेगा आपने आप किसी की ईमारदारी के लिए जाना, जाना है तो, तो उसमें तो उस तो उस तो तो सिर्फ ये हो कि अल्लाह रसूल की रिजा के लिए, लिए जा लिए रहा हूँ वहाँ जाइए कमाइए बस लेकिन अगर आउटपुट चाहिए कि जी ये भी मेरे लिए आएगा तो ये मुनासिब दिए जो भी काम करना हो अल्लाह रसूल की रजा के लिए कीजिए इंशाल्लाह उससे दीनी दुनियावी दोनों फायदे मिलेंगे अल्लाह अमल की तोफ़ी